बदलते मौसम में सबसे आम समस्या है सर्दी, खांसी और जुकाम का होना। खासकर सर्दी के मौसम में ये समस्या बड़ी तेजी से फैलती है। इसके कई कारण होते हैं, जैसे बैक्टीरियल या वायरल इन्फेक्शन, एलर्जी, साइनस इन्फेक्शन या ठंड के कारण। लेकिन कभी कभी कुछ गंभीर कारण भी होते हैं, इसलिए अगर ज्यादा दिन तक ये समस्या है तो फिर बिना देर किए अपने डॉक्टर से मिलना चाहिए। तो चलिए जानते हैं कुछ घरेलू नुस्खे जिसकी मदद से हम घर में ही हल्की फुल्की सर्दी जुकाम का इलाज कर सकते हैं, वो भी बिना किसी साइड इफेक्ट्स के। सबसे पहले बात करेंगे हल्दी और दूध की। 1 गिलास गर्म दूध में 2 चम्मच हल्दी पाउडर मिलाइए, फिर गर्म ही दूध को पी जाइए। इससे बंद नाक और गले की खराश में आराम मिलता है, बहती नाक भी बंद हो जाती है। तुलसी के पत्तों से जुकाम का उपचार। जुकाम में तुलसी अमृत के समान है। खांसी और जुकाम होने पर 5 से 6 पत्तियों को पीसकर पानी में डालकर काढ़ा बना के पिएं। नाक बंद होने पर तुलसी की मंजरियों रुमाल में रखकर सूंघने से बंद नाक खुल जाता है। 6 से 7 बूंद अदरक का रस और तुलसी का रस को आपस में मिलाइए, फिर इस मिश्रण में शहद मिलाकर खाने से भी सर्दी जुकाम में आराम मिलता है। अदरक का प्रयोग भी जुकाम में लाभदायक है। इस्तेमाल का तरीका। कफयुक्त खांसी में दूध में अदरक उबाल कर पिएं। अदरक के रस में शहद मिलाकर चाटने से भी जुकाम में आराम मिलता है। अदरक के 1 या 2 टुकड़े, 2 काली मिर्च, 4 लौंग और 5-6 तुलसी पत्तियां पीसकर इन सभी को 1 गिलास पानी में उबालें। जब ये आधा गिलास रह जाए तब इसमें 1 चम्मच शहद मिलाकर पिएं। अदरक के छोटे छोटे टुकड़ों को देसी घी में भूनकर दिन में 3 से 4 बार पीसकर खाएं। इससे भी सर्दी जुकाम में आराम मिलता है। काली मिर्च। काली मिर्च के प्रयोग से भी जुकाम में आराम मिलता है। प्रयोग विधि। काली मिर्च के पाउडर को मधु के साथ चाटने से जुकाम में आराम मिलता है, साथ ही नाक से पानी बहना भी कम होता है। आधा चम्मच काली मिर्च के पाउडर और 1 चम्मच मिश्री मिलाकर 1 गिलास गर्म दूध के साथ दिन में 2 बार लेने से भी जुकाम और सर्दी में आराम मिलता है। लहसुन। लहसुन भी जुकाम में फायदा पहुंचाता है। लहसुन में एलिसिन नामक रसायन पाया जाता है जो एंटीबैक्टीरियल, एंटीवायरल, एंटीफंगल होता है। यह सर्दी जुकाम के संक्रमण को दूर करता है। इसके लिए 5-6 लहसुन की कलियों को घी में भूनकर खाएं। जल्दी ही आराम मिलेगा। गाय के घी। गाय के घी से भी जुकाम में आराम मिलता है। गाय के शुद्ध घी को पिघलाकर 2 बूंद सुबह नाक में डालें। ऐसा रोज लगभग 3 महीने तक करने से पुराना जुकाम भी ठीक हो जाता है। इनके अलावा भी जुकाम के कई अन्य घरेलू इलाज है, जैसे मेथी और अलसी के 3 से 4 ग्राम की मात्रा को 1 गिलास पानी में उबालें। फिर जब यह ठंडा हो जाए तब इसकी 3-4 बूंद को नाक में डालें। इससे भी जुकाम में आराम मिलेगा। जुकाम में हल्दी और अजवाइन का इस्तेमाल भी आप कर सकते हैं। 10 ग्राम हल्दी और 10 ग्राम अजवाइन को 1 कप पानी में उबालें। जब यह आधा हो जाए तब इसमें थोड़ा गुड़ मिलाकर पिएं। इससे भी जुकाम में आराम मिलता है। जुकाम में राहत पाने के अन्य घरेलू नुस्खे। सोंठ, छोटी पीपल और छोटी इलायची के बीज को 4-4 ग्राम की मात्रा में लेकर गुड़ के साथ पीस लें। फिर इसकी 1-1 ग्राम की गोली बना लें और इस गोली को रोज रात को हल्का गर्म पानी के साथ लें। इससे भी सर्दी में आराम मिलेगा। कलौंजी के बीजों को तवे पर भूनकर कपड़े में लपेटकर सूंघने से भी आराम मिलता है। आधा चम्मच दालचीनी को 1 चम्मच शहद के साथ मिलाकर खाएं, तब भी जुकाम में आराम मिलेगा। अब जुकाम में आपकी जीवन शैली की बात करेंगे, साथ ही कुछ परहेज की भी बात करेंगे जो आपको जुकाम ठीक होने तक नहीं करनी है। गर्म वातावरण से आकर तुरंत ठंडे पानी से ना नहाएं। एसी में न बैठें। यह एक संक्रमण से होने वाला रोग है, इसलिए साफ सफाई पर ध्यान दें। धूल और प्रदूषण से दूर रहें। योगासन करें। अब बात करेंगे परहेज की। ठंडी और वादी चीजों का सेवन ना करें। दही और चावल का सेवन ना करें। फ्रिज में रखी चीजों को ना खाएं। बासी खाना ना खाएं। जंक फूड और तैलीय भोजन का सेवन ना करें। मौसमी फल और सब्जी का ही सेवन करें। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दें। धन्यवाद।